नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर पुष्पेंद्र कुमार स्वागत करता हूँ आप सभी का अपने YouTube चैनल पे। दोस्तों आज बात करेंगे हम इन सर्दियों में, यानी कि इस समय जो सर्दियां हो रही हैं उनमें बच्चों के सर्दी जुकाम तक प्रॉपर टाइम पे, यानी कि सही वक्त पे, कम समय में सही नहीं हो रहे। जो पिछले समय यदि इस तरीके की दिक्कतें हो जाती थी तो लगभग 2 से 3 दिन सर्दी खांसी जुकाम बुखार में आराम आ जाता था, लेकिन इस समय ये डॉक्टर्स भी कंफ्यूज हो रहे हैं कि वाकई में जो मेडिसिन्स थी जिनको हम रेगुलर यूज कर रहे थे किसी भी पैथी के अंदर, उससे दुगना तिगना समय लग रहा है एक नॉर्मल सी जुकाम खांसी को सही होने में। ये चीज़ बच्चों में बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है, क्योंकि बड़े लोगों को प्रॉपर टाइम में मेडिसिन ले लेना और प्रिकॉशन रखना एक नॉर्मल सी चीज़ है कि वो अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं, लेकिन बच्चों को इस तरीके से या इस परेशानी से बचाने के लिए कि वो बीमार ना पड़े और अपने सर्दी जुकाम उनको नहीं हो, तो ये कहना बड़ा टिपिकल है। क्योंकि बच्चे हैं, कब तक उनको आप पकड़ के रखोगे या किस तरीके से आप उनको घूमने फिरने से बचाओगे, कहीं ना कहीं सर्दी जुकाम लग ही जाता है। तो दोस्तों इस समय जो जनरली मेडिसिन, जैसे सर्दियाँ आई, सर्दियों में हम अर्स आयोड है, रस्टॉक्स है, इस तरीके की मेडिसिन देते थे। मैंने स्वयं ने देखा है, 1-2 डोज हम मेडिसिन की देंगे बच्चे को और उसका जुकाम वगैरह है, नेजल डिस्चार्ज वगैरह रुक जाता था। लेकिन इस समय जो सर्दी जुकाम हो रही है, कफ आ रहा है, उसमें पहले की बजाय जो आराम मिलता था अब वो कम मिल रहा है, धीमे से मिल रहा है, लेट मिल रहा है। दोस्तों ऐसी कंडीशन में अब उन मेडिसिनों से थोड़ा सा हटके इस समय जो ज़्यादा रिजल्ट्स दे रही हैं दवाइयाँ, होम्योपैथिक मेडिसिन जिनसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिल रहा है, मैं उन होम्योपैथिक मेडिसिन की आपसे बात कर रहा हूँ। कि इस समय से नाक से टफ, यानी कि थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा, यानी कि बिल्कुल ट्रांसपेरेंट नहीं होता, 2-4 दिन जब पुराना हो जाता है जुकाम तो वाइटिस वाइटिस कलर का इस तरीके का डिस्चार्ज आता है, थोड़ा टफ होता है और खांसी भी आती रहती है, वो नॉर्मल सही नहीं होती। लेकिन इस समय जो हो रही है नेजल डिस्चार्ज के लिए और खांसी के लिए जो होम्योपैथिक मेडिसिन काम आ रही है, मैंने पर्सनली यूज़ किया है। कई पेशेंटों में ये देखा है कि जो हम मेडिसिन पहले दे रहे थे वो काम नहीं कर रही, लेकिन ये मेडिसिन के अच्छे रिजल्ट्स आ रहे हैं। तो हमें भी बड़ा अजीब सा लग रहा है कि ये वास्तव में दिक्कत है क्या। इसका कहना कि ये क्या है, ये तो मेरे लिए बिल्कुल ही गलत होगा। बाकी जो इस समय मेडिसिन काम आ रही है वो मैं आपको बता देना चाह रहा हूँ। इस समय आप अमोनियम कार्ब 30 और व्रायनिया 30 दोनों को मिक्स करके एक साथ दे सकते हैं, सुबह शाम सुबह शाम। बच्चे हैं 2 से 5 बूंदे आप अपने आधा चम्मच पानी में डाल के पिला सकते हैं। बड़े व्यक्ति हैं तो 2 से 5 बूंदे ऑन टंग या 5 से 10 बूंदे आप पानी मिला के ले सकते हैं। कुछ समय लेंगे, उतना फास्ट रिजल्ट तो नहीं आ रहा, लेकिन और मेडिसिनों से बहुत अच्छे से काम कर रही हैं। डिस्चार्ज वगैरह है, सफोकेशन टाइप हो रहा है, खांसी आ रही है, उसमें ये 2 मेडिसिन मैंने पर्सनली बच्चों को दिया है। पेशेंट्स जो लेके आते हैं अपने बच्चों को, तो उनमें बहुत अच्छे तरीके से ये आराम दे रही है। तो सबसे ज़्यादा जो यूज़ हो रही है वो अमोनियम कार्ब 30 पोटेंसी और ब्रायनिया 30 पोटेंसी, दोनों मिक्स करके आप सुबह शाम दीजिए। बेशक आराम मिलेगा ही मिलेगा, बकाया और मेडिसिन से बेटर। दोस्तों जानकारी अच्छी लगे लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपना फीडबैक हमें ज़रूर दें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं, इससे आपको अगली नोटिफिकेशन मिल सके। नमस्कार दोस्तों।